नमस्कार। भक्ति की शक्ति परिवार में आपका स्वागत है। आज हम आपको ऐसा मंत्र बताने वाले हैं जिसमें भैरव बाबा के 10 नाम होंगे। मंत्र इस प्रकार है। कपाली कुंडली भीमो भैरवो भीम विक्रमः व्यालोपवीति कविची शूली सूरः शिव प्रियः एतानि दशनामानि प्रातरुत्थाय यः पठेत भैरवी यातना न स्याद भयम क्वापि न जायते। जो भी व्यक्ति प्रातः काल उठकर इन 10 नामों का उच्चारण करता है उसे कोई दुख अथवा यातना नहीं सताती। और इस मंत्र को आप सुबह एक ही समय में जाप करें। जैसे आप 6 बजे करना चाहते हैं तो रोज़ सुबह 6 बजे करें। अगर आप 5 बजे करना चाहते हैं तो रोज़ सुबह 5 बजे करें, लेकिन आपको इसका जाप एक ही समय पर करना है। इसी तरह की जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। भैरव बाबा आपकी मनोकामना पूर्ण करें।